हेलो स्टूडेंट्स, आपका हमारे यूट्यूब के चैनल पे स्वागत है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से जो हमारा नया नोटिस जारी हुआ है, जो बहुत ही ज़रूरी है, जो 12/8/2022 को जो आयोजित जो आपका टक्शन जो आपका है कौशल परीक्षा के लिए जो पूर्ण परीक्षा की सूचना जो रिकंडक्ट किया गया है, जो टाइपिंग स्किल टेस्ट है, जो शिफ्ट 1 का, तो अब जो आपका होगा आधारित वो तकनीकी जो कारणों के कारण जो रद्द कर दिया गया था। जो दूसरा है, अब वो पूरा जो आपकी परीक्षा अब दिनांक 27/8/2022 को आयोजित किया जाना निर्धारित है। और ये सारा ऐसे 6 पॉइंट्स का है। और ये ऐसे जो ई कॉल लेटर जो आप 4 दिन पहले ऑफिशियल वेबसाइट से जाके कर सकते हैं डाउनलोड। और ये सारा जो परीक्षा और तिथि देखने की जो आपका प्राधिकरण को डाउनलोड करने के लिए जो आपका लिंक, वो आपका दिनांक 19/8/2022 से जो वेबसाइट पर उपलब्ध हो जाएगा। तो ये सारे 6 पॉइंट्स हैं ऐसे। तो अगर आप ये खुद से देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल टेलीग्राम के RS लर्नर्स पे भी जाके देख सकते हैं। टेलीग्राम पे सीधा सर्च कीजिएगा RS लर्नर्स, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा अगर आप वहाँ से खुद पढ़ना चाहते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, फर्दर गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।